अस्सलाम वालेकुम गाइस, इसमें यो बॉय इंज़ा। एक्चुअली आज हम जा रहे हैं अबूधाबी सिटी में। अभी मैं बस का कार्ड मैंने रिचार्ज किया और मैं जा रहा हूँ बस की तरफ। टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया और मुझे लगता है बस में निकल जाएगी 2020 आ रहा है। मैंने सोचा था मैं दुबई जाऊँगा, लेकिन मुझे वर्क से ऑफ नहीं मिला, पर ओवर टाइम लगेगा, ये भी अच्छा है। बट नाइट के वक्त अभी मैं जा रहा हूँ। ये देखें, ऐसी सड़कें होती हैं अबूधाबी में। और ये ज़ेब्रा क्रॉसिंग के अलावा अगर आप सड़क पार करेंगे तो आपको इधर जगह जगह CID होती है, आपको फ़ाइन भी पड़ सकता है। सो ये बस स्टॉप आ गया, यहाँ पे हम खड़े होंगे। वो देखिए बस का ये लगा हुआ, तो लोग खड़े हुए हैं, बस का वेट कर रहे हैं। इसका मतलब अभी बस आने वाली है 4 मिनट, तो हम बस से सीधा जाएंगे सिटी में। तो अभी चलते हैं। ओके, आपको मिलते हैं फिर बस के अंदर मिलते हैं। ओके, ये बस का स्केड्यूल लगा हुआ है 400 बस, ये वाली बस है। तो ये लिखी हुई है, मतलब 7 बजे 18:07 पे बस आएगी। अभी हम वेट कर रहे हैं और अभी टाइम हो गया है 7 बजने वाले हैं, बस 2-3 मिनट। ओके, बस आने में अभी 10 मिनट रहते हैं और मैंने बहुत जल्दी में आया हूँ। मैंने जैकेट भी पहनी और मुझे पसीना बहुत ज़्यादा आ रहा है। कार्ड को मैंने रिचार्ज करवा दिया और जैसे कि आप देख रहे हैं पीछे लोग खड़े हुए हैं, बस का वेट कर रहे हैं। और बस वो आ गई है और अभी वहाँ से अबूधाबी से जो कस्टमर, अबूधाबी से जो लोग आए हैं वो उतरेंगे पहले, फिर बस यहाँ पे आएगी 7:10 पे। 5 मिनट हो गई हैं, 5 मिनट बाद यहाँ पे बस आ जाएगी। मेरा फर्स्ट टाइम है तो अबूधाबी में मैं देख रहा हूँ न्यू ईयर कैसे मनाती हैं। न्यू ईयर को कैसे मनाते हैं मैं आपको, मेरा जो एक्सपीरियंस होगा मैं आपको बताऊँगा। इसके अलावा यहाँ पे जो पठान की गाड़ियाँ हैं वो भी जाती हैं, लेकिन उसके लिए बहुत नुकसान है। अगर CID ने हमको पकड़ लिया है, यहाँ शुक्र ने हमको पकड़ लिया, पुलिस ने पकड़ लिया, तो बहुत हैवी जो है हमको फ़ाइन हो सकता है। और इससे बचने के लिए यही है कि हम बस में जाएँ। इसलिए बिल्कुल चाइना कैंप से मैं अबूधाबी जाऊँगा, तकरीबन 1 घंटा 30 मिनट इतना टाइम लग ही जाएगा, क्योंकि ये बस जगह जगह पर रुकती है। और बसों में जैसा होता है वो आपको पता ही है, मैं आपको दिखाता हूँ। और जब भी बस आएगी तो देखना यहाँ पे भाग दौड़ मच जाएगी और सारे लोग एकदम बस पे। वेट क्योंकि बस के डोर के पास करेंटली बस चल नहीं रही, डोर बंद होगा तो बंद। भाई ये डोर से अंदर आ जाओ, हेलो ड्राइवर आ गया बोले। गाइस अभी मैं अबूधाबी लाइफलाइन में उतर गया हूँ, तो नहीं जाना भाई, नहीं जाना। पठान मुझसे पूछ रहा था भाई आपने जाना है दुबई जाना, मैंने बोला नहीं जाना। मैं लाइफलाइन में उतर गया हूँ और यहाँ से मैं जाऊँगा कॉर्निश में, क्योंकि वहाँ से गाड़ी लेफ्ट हो जाएगी और वो दूसरे स्टॉप पे जाएगी। तो इधर से मैं पैदल जाऊँगा, नज़दीकी पड़ेगा मुझे, तो ज़्यादा दूर तो नहीं है, बस 15-20 मिनट का और रास्ता है, इसीलिए पैदल ही जाऊँगा मैं। सो थैंक यू।